चोर चोरी करने के लिए नए नए तरीके ढूंढते रहते हैं, लेकिन कुछ लोग इतने चतुर होते हैं कि फिर भी चोरों को पकड़ ही लेते हैं। चोर के पकड़ाने के बाद जो चोर की धुनाई होती है ना, वो देखने लायक ही होती है। अब इस क्लिप को देखिए, इसमें चोर पकड़ाने के बाद बोलता है कि आज हमारा जन्मदिन है। तो अंकल जी भी कम नहीं थे, उन्होंने केक लाया, उस पर चोर भी लिखवाया और बगल में चाबियां भी रखी गई। और केक कटने के बाद जिस तरह से चोर को केक खिलाया गया, उससे चोर की तो हो गई सिट्टी बिट्टी गुल। अंकल जी हमारे सुपर पावरफुल। और चैनल को सब्सक्राइब कर आप भी बन जाइए कूलम कूल।